जंगल में टोनी चिड़िया रहा करती थी। टोनी चिड़िया की दोस्त थी रूपा कबूतरी। टोनी चिड़िया और रूपा दोनों एक दूसरे के बहुत अच्छे दोस्त थे। जब भी उन पर कोई मुसीबत आती तो वो एक दूसरे की मदद किया करते थे। ये बात जंगल के सभी पक्षियों को मालूम थी। एक दिन कालू कौवा रूपा कबूतरी के पास जाता है और रूपा से बोलता है, एक बात बताओ तुम मुझे, तुम्हें उस टोनी चिड़िया में ऐसा क्या दिखा कि तुमने टोनी चिड़िया से दोस्ती कर ली, वो भी इतनी गहरी कि तुम उसकी हमेशा मदद करती हो। अरे कालू भाई, क्या बताऊं अब मैं आपको। सच बात बोलूं ना तो मैं उस चिड़िया से परेशान हो गई हूँ। 24 घंटे वो मेरे साथ रहती है, हमेशा मुझे फ़ोन करती रहती है, मैं कहाँ हूँ, क्या कर रही हूँ। मैंने तो सिर्फ उससे दोस्ती इसलिए की थी कि उसके पास बहुत सारा भोजन होता है हमेशा, तो मुझे भोजन ढूंढने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती। मुझे आसानी से भोजन मिल जाता है। अच्छा रूपा, तो इसका मतलब तुमने चिड़िया से दोस्ती अपने फायदे के लिए की हुई है। हाँ कालू भैया, मैं तो कब से ये सोच रही हूँ कि उस चिड़िया से मैं मेरा पीछा कैसे छुड़वाऊँ। रूपा की और कालू कौवे की ये बात वहाँ खड़ी हुई घोटा चील सुन रही होती है। अच्छा, तो ये रूपा उस बिचारी सीधी साधी चिड़िया को बेवकूफ बना रही है, उसका फायदा उठा रही है। ठीक है रूपा, तुमने बहुत फायदा उठा लिया चिड़िया का, लेकिन अब नहीं। मैं चिड़िया के सामने तुम्हारी सच्चाई लाकर रहूंगी। चील ये बोलकर वहां से चली जाती है। कुछ दिनों के बाद रूपा और टोनी दोनों जंगल के बीचों बीच सुनसान जगह पर बैठे हुए थे। तभी अचानक वहां वो घोटा चील आ जाती है। हा, आज मुझे बिना मेहनत किए हुए ही इतना अच्छा भोजन मिल गया। वाह वाह वाह, आज तो मैं नरम नरम मांस खाऊंगी। इस चिड़िया का और इस रूपा का कितना मजा आएगा ना मुझे। अरे नहीं घोटा चील, प्लीज छोड़ दो, हमें मत खाओ ना। अच्छा ठीक है, मैं तुम दोनों के लिए सिर्फ इतना कर सकती हूँ कि मैं तुम दोनों में से किसी एक को खा लूंगी। तुम दोनों में से जो अपने दोस्त की जान बचाना चाहता है वो आगे आ जाए और मेरा शिकार बन जाए। तभी टोनी चिड़िया बोलती है, अच्छा ऐसी बात है क्या? लो घोटा चील, मैं आ गई, तुम मुझे खा लो, लेकिन मेरी दोस्त रूपा को छोड़ दो। और रूपा, तुम्हारी दोस्त टोनी चिड़िया तुम्हें बचा रही है, तुम नहीं बचाओगी क्या इसे? नहीं, मैं कोई पागल हूँ क्या, या मुझे किसी पागल कुत्ते ने काटा है जो मैं इस चिड़िया के लिए खुद की जान खतरे में डालूंगी? नहीं, मुझे नहीं बचाना इसे, खा लो तुम इसको ही, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता ये चिड़िया जिए या मरे। ये बोलकर रूपा वहां से उड़ जाती है। तभी घोटा चील टोनी चिड़िया को बोलती है, देखा चिड़िया, तुम रूपा को अपना दोस्त मानती हो, लेकिन रूपा तुम्हें अपना दोस्त नहीं मानती। वो तो आज तक सिर्फ इसलिए तुम्हारे साथ थी
क्योंकि उसे खाने के लिए तुम्हारे पास से अच्छा अच्छा भोजन जो मिल रहा था। और यही बात कल वो जब कालू कौवे को बोल रही थी तो मैंने सुन ली। तभी मैंने सोचा कि मैं रूपा की सच्चाई चिड़िया के सामने लाकर ही रहूंगी। अब चिड़िया को और बेवकूफ नहीं बनने दूंगी। हाँ हाँ घोटा चील बहन, आपका बहुत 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 धन्यवाद। मुझे अच्छे से समझ आ गया है। अब आगे से जब भी मैं किसी से दोस्ती करूंगी तो पूरे सोच समझ कर करूंगी।